आज है डे 2 और कल मैंने सिर्फ रेड कलर की चीजों पे सरवाइव किया था, लेकिन आज देखते हैं कौन सा कलर आता है। ओ भाई येलो, भाई येलो में तो बहुत सारी चीजें खाने को, तो इसलिए हम ब्रेकफास्ट में खा रहे हैं एक केला और फिर पियेंगे ये हल्दी वाला दूध जो मुझे स्ट्रॉन्ग बना देगा। भाई ये तो व्हाइट है अंदर से, मुझे इसका छिलका ही खाना पड़ेगा। अब इस हल्दी वाले दूध की बारी। भाई ये हेल्दी तो बहुत है, लेकिन इसका टेस्ट मेरे शरीर में करंट छोड़ रहा है। तो ये सारा है हमारा आज का लंच, जिसमें है ये स्टार वाले वेफर्स, मैगी, स्वीट कॉर्न और एक गेटरेड जो शायद तुम लोगों को थोड़ी ग्रीन दिख रही हो, बट ये असलियत में येलो ही है। ओ भाई मजा आ गया। तो अभी बज रहे हैं शाम के 5 और हमारा नेक्स्ट येलो फूड है मैंगो शेक। और इससे बीच मैं दूंगा इस चैनल के सबसे मोस्ट वांटेड क्वेश्चन का आंसर कि मेरा नाम क्या है। तो मेरा नाम है भूपेंद्र जोगी। और येलो कलर चैलेंज कैसा अगर उसमें मैंगो आइसक्रीम ना हो। तो चलो अब मिलते हैं कल नए कलर के साथ।